चलो भाई इंडियन फूड आज आ गया है भाई। बटर चिकन रखी हुई है हमारे सामने, साथ में नान, फ्लिप पीस तो उठाऊंगा वकास भाई लेग पीस करो मैं। ओए जा रहे हो ये ओए लेग पीस खा रहे हैं वकास ये ओए हट जाओ मैं भैया मुझे सारी खाने दो। मामा चल मैं हटा रहा हूँ ओए यार मेरी बात ये दिखाओ सारा चल मामा भाई मुझे यार मुझे दिखाओ छोड़ दे।